A very good morning. Today we will start your unit on electromagnetics. But before doing electromagnetic theory or electromagnetics, we need to understand some basic mathematics. And this is what we are going to complete, the prerequisite mathematics in this lecture. I would like to start with a question: what are physical quantities? What are physical quantities? Have you ever wondered? Kabhi socha hai? Iska jawab kya hai? So, if you represent anything around you in terms of numbers and units, that quantity is a physical quantity. Any quantity represented in numbers and unit is a physical quantity. For example, length. You can express it in numbers: 25 meters, 5 centimeters, 2 millimeter. You can always express it in numbers and units associated. Ye combination of unit bhi ho sakta hai. For example, speed, which is combination of length and time. 25 meter per hour, 5 centimeter per microsecond, 2 millimeter per nanosecond. But still we can express it in numbers and units. So any quantity which you can express in numbers and units is called a physical quantity. There are some quantities which you cannot express in numbers. For example, saying mujhe tum pe gussa aa raha hai, I'm very angry at you. So you cannot express it in numbers, that I am 25 angry at you. It makes no sense. Or I like you 25%, 75%. There is no meaning to it. Okay. So that is some sort of abstractness. We cannot quantify it. So such quantities, emotions, feelings are all abstract. Those are not physical. Physical quantities are those quantities jise aap numbers mein express kar sakte hain with some unit. Okay. Now physical quantities are further divided into two. Kuch quantities hoti hain jisme hame keval number aur unit dekar kaam ban jata hai. We call those quantities as scalar quantities. And in some quantities we have to specify a direction as well. So we call those as vector quantities. So we have two type of physical quantities: scalar physical quantities and vector physical quantities. Ab scalar physical quantities are those quantities jisme keval magnitude aur unit se matlab hai, hame direction se koi matlab nahi hai. For example, let's say if you want to see your scalar quantity or scalar physical quantity, an example can be speed. Not velocity, but speed, which can be 100 kilometer per hour. Okay, keval value di aur unit diya, wo kaam ho gaya. It is a scalar quantity. Okay, there can be other scalar quantities as well. I'm sure you must have done that. Fir aati hai vector quantities. A classic example, isi ka ek contrary. Which says that although you were traveling with 100 km per hour, but towards what? Towards north, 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 south, southwest. So, na keval aapne magnitude diya, aapne magnitude ke saath mein ek direction bhi de diya. Ki north ki taraf, ya east ki taraf, ya west ki taraf. So, vector quantities in a way are higher order physical quantity as compared to the scalar one. जैसे टेम्परेचर लीजिए, तो टेम्परेचर ऑफ दिस रूम हमने बताया. हम ये नहीं कह रहे हैं कि इस रूम में नॉर्थ की तरफ का टेम्परेचर, साउथ की तरफ का टेम्परेचर, ईस्ट या ईस्ट वेस्ट की तरफ का टेम्परेचर. वी आर नॉट सेइंग एनीथिंग लाइक दिस. इट इज ओनली टेम्परेचर, जस्ट यूनिट डिग्री सी हो गया का स्केलर क्वान्टिटी. ओके, सो आई होप यू आर नाउ एबल टू एटलीस्ट डिफरेंशिएट बिटवीन फिजिकल क्वान्टिटीज एंड एब्स्ट्रैक्ट क्वान्टिटीज. और फिजिकल क्वान्टिटी में भी दो चीजें, एक है स्केलर
और एक है वेक्टर। स्केलर में केवल मैग्नीट्यूड और यूनिट्स हैं, वेक्टर में मैग्नीट्यूड है, यूनिट है, प्लस डायरेक्शन भी है। ओके, नाउ वी विल डिफाइन व्हाट इज कॉल्ड एज अ फील्ड। ओके, फील्ड। सो इफ a physical quantity या फिर उसका इफेक्ट कैन बी एक्सप्रेस्ड एज अ पॉइंट फंक्शन इन स्पेस कोऑर्डिनेट्स वी कॉल दैट फंक्शन एज फील्ड ऑफ द फिजिकल क्वांटिटी। We call that as the field of the physical quantity. ये क्या है डेफिनेशन, ये कैसी लिखती है? देखिए, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी, लेट इट बी स्केलर फिजिकल क्वांटिटी, अगर किसी स्केलर फिजिकल क्वांटिटी को आप x, y और z कोऑर्डिनेट्स में दिए गए रीजन के लिए, मान लीजिए मैं इस रीजन में इंटरेस्टेड हूं, ये जो मैंने बाउंड्री बनाई है उसके अंदर मैं इंटरेस्टेड हूं, दी गई रीजन में हर एक गिवन एक्स वाई जेड पॉइंट पर उसकी वैल्यू बता सकते हैं आप। ओके, तो वी हैव अ पॉइंट हेयर विच इज सम एक्स वन वाई वन जेड वन, आप बता सकें कि इस पर्टिकुलर फिजिकल क्वांटिटी की वैल्यू यहाँ ये है, या यहाँ पे कोई और वैल्यू दी है एक्स टू वाई टू जेड टू, यहाँ आप बता सकें कि इस पर्टिकुलर फिजिकल क्वांटिटी की वैल्यू इस जगह ये है। तो जब आप स्पेस कोऑर्डिनेट्स के हर एक पॉइंट पर, गिवन रीजन में हर एक पॉइंट पर उस पर्टिकुलर फिजिकल क्वांटिटी की वैल्यू यानी नंबर बता सके वो कितनी प्रेजेंट है वहां पे, देन यू कॉल दैट पर्टिकुलर फंक्शन एज फील्ड ऑफ द फिजिकल क्वांटिटी। ठीक है, जैसे अगर मान लीजिए आपके पास स्केलर फिजिकल क्वांटिटी है, स्केलर फिजिकल क्वांटिटी मतलब लेट अस से टेम्परेचर, आई हैव टेम्परेचर, टेम्परेचर इज स्केलर, हाँ, तो आई कैन रिप्रेजेंट, और मान लीजिए दिस इज द रूम आई एम सिटिंग इन, दिस इज एक्स डायरेक्शन, दिस इज वाई डायरेक्शन, दिस इज जेड डायरेक्शन, दिस इज द रूम आई एम सिटिंग इन साइड, इसके अंदर हूं मैं, ठीक है, आई एम हियर इन साइड। नाउ एट एवरी पॉइंट इन दिस रूम, at this point, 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 at every point in this room, which is say any x, y or z, I can find out a value of temperature at some x, y and z. तो जो function आएगा कि x में ऐसे बढ़ रही है, y में ऐसे, z में ऐसे change हो रही है, that is the temperature field. We call that as scalar field. Okay? So if you can represent a physical quantity as a function of space coordinates and you can assign a value to it, jaise let us say I'm calling this corner of the room as zero or origin, and this is say 10 meters, this is 10 meters and height is also 10 meters, aise maan lete hain. To origin se 2 meter comma 3 meter comma 5 meter, iska matlab hua x mein 2, y mein 3 aur z mein 5 meter, is point pe kareeb kya temperature hai, और अगर मैं एक वैल्यू दे पाऊं तो मैं कहूंगा यस दिस इज अ टेम्परेचर फील्ड। राइट नाउ आई एम इन टेम्परेचर फील्ड, आई एम हैविंग ऑल पॉइंट्स अराउंड मी वेयर आई कैन स्पेसिफाई अ टेम्परेचर। एक थर्मोमीटर लिया, यहां रखा, वैल्यू नोट की, यहां रखा, वैल्यू नोट की, यहां रखा, वैल्यू नोट की, तो अगर मैं हर एक पॉइंट ऐसा कर सकता हूं, एटलीस्ट
इस रूम के अंदर जितनी लाइट्स वगैरह हैं या कुछ वायर्स हैं उनकी वजह से जितनी टेम्परेचर है उस वजह से मैं कर सकता हूँ, आई विल कॉल दैट एज फील्ड। ओके, सो इफ यू कैन रिप्रेजेंट अ क्वांटिटी और फिजिकल क्वांटिटी एज अ फंक्शन ऑफ स्पेस कोऑर्डिनेट एंड एसोसिएट असाइन अ नंबर टू इट। अभी देखिए मैं नंबर ही बोल रहा हूँ, आई एम ऑन वेरी सेफ साइड, मैं रियल या कॉम्प्लेक्स नंबर नहीं बोल रहा हूँ वरना चीजें और पेचीदा हो जाएंगी कि रियल फील्ड है या कॉम्प्लेक्स फील्ड है। एंड जस्ट सेइंग असाइन अ नंबर टू इट, तो अगर आपने उसे नंबर असाइन कर दिया इसका मतलब आपने उसे क्वांटिफाई कर दिया, उस फील्ड को क्वांटिफाई कर दिया। सो इफ यू डू इट फॉर स्केलर्स दैट इज कॉल्ड एज स्केलर फील्ड, इफ यू डू इट फॉर वेक्टर्स इट इज कॉल्ड एज अ वेक्टर फील्ड। सो यू कैन राइट द डेफिनेशन ऑफ स्केलर फील्ड और वेक्टर फील्ड। तो आप लिख लीजिए स्केलर फील्ड क्या होगी, सो स्केलर फील्ड हम कह सकते हैं इट इज अ रीजन, इट इज अ रीजन ऑफ स्पेस, स्पेस कोऑर्डिनेट, वो अंतरिक्ष वाला स्पेस नहीं, स्पेस कोऑर्डिनेट, इट इज अ रीजन ऑफ स्पेस कोऑर्डिनेट एट एवरी पॉइंट ऑफ विच अ स्केलर क्वांटिटी हैज अ डेफिनेट वैल्यू। डेफिनेटली पता होनी चाहिए, ठीक है। तो मान लीजिए मैंने एक थर्मामीटर लिया, दिस इज अ थर्मामीटर, मैंने यहां रखा, तो डेफिनेटली मुझे पता चलनी चाहिए कि अच्छा ठीक है, प्लस माइनस चलेगा, इट इज नियरली 32 डिग्रीज, प्लस माइनस 1 डिग्री, दिस विल वर्क। ऐसा नहीं चलेगा, आई डोंट नो वेदर इट इज 32 और 23, इट इज अ प्रॉब्लम। तो डेफिनेट वैल्यू होनी चाहिए, दो वैल्यू नहीं हो सकती एक जगह, प्लस माइनस चलेगा, एक बार में एक वैल्यू। अगर ऐसा स्केलर फील्ड के साथ होता है, स्केलर क्वांटिटी के साथ होता है, तो यू कॉल दैट एज अ स्केलर फील्ड। ओके, और स्केलर फील्ड में कोई डायरेक्शन नहीं होता है, तो यू जस्ट राइट दैट स्केलर फील्ड इज अ फंक्शन ऑफ पोजिशन कॉर्डिनेट्स, R is position coordinate. We can say that it is function of x, y, and z. And this itself, this number itself is a scalar. ठीक है, ये number अपने आप में scalar. फिर आती है vector field. तो vector field की भी definition बिल्कुल same. That it is a region of space coordinate system or space or of space at every point of which a vector quantity has a definite value. और साथ ही जैसे मान लीजिए मैं बोल रहा हूं दिस इज अ स्केलर फील्ड, तो इंडीड दिस फील्ड विल बी अ फंक्शन ऑफ एक्स वाई एंड जेड, लाइक दिस वाज अ फंक्शन ऑफ पोजीशन कोऑर्डिनेट, बट ये अपने आप में एक वेक्टर क्वांटिटी होगी, इसके साथ एक डायरेक्शन भी एसोसिएटेड होगा। ओके, तो ये दो डेफिनेशन होगी स्केलर फील्ड और वेक्टर फील्ड की। तो आसान भाषा में जैसे अगर किसी को लेमेन को समझाना है आपको, तो आप ये बोल सकते हैं एक ऐसी जगह या एक ऐसा एरिया जहां एक निश्चित प्रभाव किसी चीज का महसूस होता है, उसे हम उस चीज की फील्ड बोलते हैं। ठीक, जैसे टेम्परेचर का प्रभाव महसूस हो रहा है तो फील्ड ऑफ टेम्परेचर, अगर आवाज का प्रभाव महसूस हो रहा है तो फील्ड ऑफ साउंड। तो यू कैन ऑलवेज एसोसिएट एन एरिया टू द फिजिकल क्वांटिटी। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लीजिए ऑन योर टेबल योर फोन इज लाइंग, आपका फोन रखा है, बाई चांस वो वाइब्रेट होने लगता है, तो उसके आसपास एक एरिया है जहां यू विल फील, यू विल एक्चुअली फील, आप महसूस करेंगे उन वाइब्रेशंस को, तो वी कैन से दैट दैट पर्टिकुलर एरिया जहां पे वाइब्रेशंस की एक पर्टिकुलर वैल्यू है वो उसकी फील्ड है। क्या काफी दूर जाकर फील्ड खत्म हो जाती है? नहीं, फील्ड तो रहती है लेकिन उसका प्रभाव इतना हो जाता है कि हम महसूस नहीं कर पाते। तो किसी फिजिकल क्वांटिटी के आसपास का एरिया जहां हम उसके प्रभाव को नंबर्स में दर्शित कर सकें, प्रदर्शित कर सकें, वो फील्ड कहलाएगी। ठीक है, अब तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बचते हैं।
एक है ग्रेडियंट, एक है डाइवर्जेंस, एक है कर्ल। ये हम एक एक करके अगले लेक्चर के पार्ट में देखेंगे।